एक्शन। कैमरा चालू है ना। देखिए दोस्तों, आज मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मुझे लगता था कि इस दुनिया में सबसे आलसी मैं ही हूँ, लेकिन ये देखिए, मैं रास्ते से जा रहा था तो भाई साहब सड़क के बीचों बीच ऐसे सोए हुए थे कि जैसे मानो कि दिन भर फैक्ट्री में काम किए हैं, पूरा 8 घंटे मजदूरी करके आए और सोए हुए हैं। भाई क्यों, अपने लाइफ को लेकर तुम क्यों सीरियस नहीं है? इनके भाइयों को देखिए, एक किधर जा रहा है, देखिए सब काम कर रहे सब हैं। आवारा हो गए, सब आवारा हो गए, पर मुझे तुमसे उम्मीदें हैं मेरे भाई। तुम क्यूट हो, तुमसे मुझे उम्मीदें हैं कि तुम लाइफ में कुछ करोगे, कुछ बड़ा करोगे, तो तुम करो। तुम सुंदर हो, हैंडसम हो, मैं तो कहता हूँ तुम मॉडलिंग करो। तो कोई जवाब नहीं, एटीट्यूड, बस यही एटीट्यूड है, तुम आगे नहीं बढ़ पाओगे। एटीट्यूड सही करो अपना भाई, लाइफ में अगर कुछ करना है और किसी को बताना मत। लो एक किस्सी ले लिया तुम्हारा, ठीक है, चलो बाय।